हाँ, आ गई। वन दूसरी भी आने वाली है। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल कुमुद्स व्लॉग्स। बहुत बहुत अच्छा रिस्पांस आप लोगों ने मुझे दिया स्नीजिंग चैलेंज पे। सारे जितने चैलेंजेस हैं प्लस मेरी क्लीनिंग वीडियोस भी जितनी हैं, मेरे व्लॉग्स हैं, उस पर भी मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। प्लस मेरे जो पुराने व्लॉग्स हैं उन पर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं, व्यूज़ भी आ रहे हैं, उन पर बढ़ रहे हैं व्यूज़। तो थैंक यू सो मच फॉर द ब्रिलियंट रिस्पॉन्स गाइस। और जितनी भी आपकी रिक्वेस्ट है मैं सारी कंप्लीट करूँगी, लेकिन धीरे धीरे करके। तो अभी मैंने आपके साथ नाइट रूटीन शेयर किया है, किसी दिन मैं आपके साथ मॉर्निंग और इवनिंग रूटीन भी शेयर करूँगी। दरअसल होता क्या है कि ना बहुत जल्दी जल्दी होता है सुबह का सारा काम, उठ करके सिर्फ ऐसा लगता है कि काम फिनिश हो, नहाए धोएं, क्योंकि पानी का थोड़ा सा चक्कर रहता है कि पानी चला ना जाए, तो उस वजह से। लेकिन मैं पक्का से शेयर ज़रूर करूँगी, मैनेज करूँगी ज़रूर कि मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो ये भी एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, ये है स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 6 आई थिंक, क्योंकि 3 मैं पहले कर चुकी थी, 2 अब कर चुकी हूँ, ये तीसरा पार्ट है इस सीज़न का। लास्ट ईयर किए थे मैंने 3 जो है पार्ट स्नीजिंग चैलेंज के। तो इसमें मैंने डिफरेंट चीज़ें ली हैं। लास्ट टाइम सबसे पहले मैंने जो किया था वो मैंने ग्रास से किया था, लीफ से किया था, फिर उसके बाद मैंने पेपर पेन से किया था और सूखी घास से किया था। तो इस बार मेरे पास डिफरेंट चीज़ें हैं। चलिए मैं दिखाती हूँ आपको मैं इस बार किससे करने वाली हूँ स्नीजिंग चैलेंज। तो इस बार मैं स्नीजिंग चैलेंज करने वाली हूँ। सबसे पहले लूँगी मैं ये तीखी मिर्च, इससे भी बहुत छींक आती है। जब कभी हम किचन में छोंक लगाते हैं हरी मिर्च का तो वो तीखी होती है, तो बहुत इससे छींक आती है। और मैंने ये हिचकी चैलेंज में भी यूज़ की थी, तो हिचकी भी इससे बहुत ज़्यादा आई थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा तीखी है ये। तो इसे मैं यूज़ करने वाली हूँ एक तो अपने चैलेंज में। दूसरा मैंने लास्ट टाइम सूखी घास ली थी, तो इस बार मैं ये हरी घास ले रखी है मैंने। इसमें देखिए थोड़े थोड़े से ना कांटे भी निकल रहे हैं, तो उनको मैं निकाल दूँगी। और नहीं तो वो नाक में चुभ भी सकते हैं, नोज़ में। तो छोटे छोटे यहाँ पर थ्रॉन्स भी निकले हुए हैं, तो ऐसा नहीं मैं पूरा अंदर डाल रही हूँ उसको, बस थोड़ा सा ही डालूँगी। तो ये मैंने ये हरी घास ली है। और मैंने लिया है हैंकी। हैंकी से भी मैं ट्राई करूँगी, क्योंकि एक रिक्वेस्ट है कि आप हैंकी से ट्राई करके देखिए। मैंने पहले कभी नहीं किया हैंकी से स्नीजिंग चैलेंज, तो मेरे लिए भी थोड़ा सा नया है। तो आप प्लीज़ वीडियो को देखिएगा लास्ट तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 6। वो सबसे पहले ग्रास से ट्राई करते हैं। और काफ़ी ज़्यादा इसमें छोटे छोटे से कांटे निकले हुए हैं, मुझे 1-2 लग भी गया है। तो ऊपर की तरफ तो सही है, ऊपर की तरफ इतने कांटे नहीं हैं, मतलब है ही नहीं कांटे ऊपर की तरफ। तो इससे स्टार्ट करते हैं। ये तो नोज़ में घुसाते ही इसमें इतना चुलचुली सी हो रही है, छींक सी आ रही है। चलिए आँख में आंसू आ गए। आँख में आंसू आ गए, बहुत तेज़ लग रहा है, क्योंकि बहुत पॉइंटेड है ना, ये बहुत नुकीला है, इसीलिए घुसाते बहुत ज़्यादा तेज़ लग रहा है नोज़ में। आते आते रह जाती है, आ रही थी मुझे, इसीलिए मैं काउंटिंग कर रही थी 1 2 3, लेकिन आते आते रह गई। दोबारा ट्राई करते हैं। पहली आ गई।
इस नोज़ से तो आ गई, आई थिंक एक और आ रही है मुझे, तो मैं इसमें ट्राई करती हूँ, इस वाली नोज़ में। तीन आ गई हैं, इससे मुझे 3 आ गई हैं स्नीजेस। थोड़ा और ट्राई करते हैं इससे। शंख बज रहा है, किसी की यहाँ कथा हो रही है। तो 4 आ गई इससे मुझे स्नीजेस, 4 चीज़ आ गई हैं इससे। हरी हरी सी घास से, इसकी जो सूखी घास थी उससे तो बहुत जल्दी, उससे तो काफ़ी आई थी, मेरे को लगता है काउंटिंग थी मेरी पूरी 10 चीज़ों की। मैंने आपको दिखाया था लास्ट स्नीजिंग चैलेंज में, पूरी गिनती से 10 आई थी। आपने नहीं देखा तो आप जाकर के चेकआउट करिए, बहुत ही मज़ेदार वीडियो है वो। तो ये इससे हमारा टास्क हो गया है कंप्लीट। और ये वीडियो मैं अनकट बनाऊंगी, अनकट इसीलिए बनाऊंगी क्योंकि इसकी चैलेंज में क्या था कि काफ़ी ज़्यादा कट लग गए थे, तो इसीलिए। तो अब मैं ट्राई करती हूँ ये हरी हरी मिर्च से। सबसे पहले इसकी डंठल से ट्राई करती हूँ, अगर नहीं आई तो उसे तोड़ कर भी मैं ट्राई करूँगी। वैसे तो काफ़ी ज़्यादा ये तीखी है। इसको तोड़ कर ट्राई करती हूँ मैं। देखिए ये बहुत ज़्यादा, तो इसकी खुशबू तो काफ़ी ज़्यादा तीखी है, पर इससे मुझे लगता नहीं कि अभी छींक आएगी, तो इसकी डंठल से ही ट्राई करते हैं। ठीक आ रही है, आते आते रह गई, और पक्का से आ रही थी, आते आते रह गई है। अच्छा, तो इससे भी आ गई है, और मुझे नहीं लगता कि इसे इससे ज़्यादा आएगी, क्योंकि इससे काफ़ी मुश्किलों से आई है। वैसे ही काफ़ी ज़्यादा तीखी है, और मेरे हाथों में भी इसकी अभी तक स्मेल आ रही है, और मुझे हैंड वॉश करने ही पड़ेंगे, तो ये यहाँ पर लग जाती तो बहुत ज़्यादा जलता है। तो अब रह गया हमारा लास्ट पार्ट, हैंकी। हैंकी से करते हैं। सबसे पहले मैं इसकी एक इस तरीके से इसको पॉइंट आउट कर लूँगी, जैसे मैंने पेपर पेन से किया था। अब एक बार और इसको फोल्ड करना है, इस तरीके से एक बार और फोल्ड करना है। क्योंकि हैंकी से मैंने गैप टॉक चैलेंज तो किया है, पर इसे स्नीजिंग चैलेंज आज तक नहीं किया, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा डाउट है कि इसे आएगी या नहीं, पर आई थिंक मुझे ट्राई तो करना चाहिए, क्योंकि रिक्वेस्टेड वीडियो है। तो इसको मैं इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी। देखिए अब ट्राई करते हैं।
चीख तो आ रही है, खांसी आ रही है। इसके कॉर्नर से करते हैं, आई थिंक उससे नहीं आएगी, कॉर्नर से करते हैं। इसको भी मैं इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी। देखिए हाँ, आ गई, वन दूसरी भी आने वाली है। तो मेरे दो सीरीज आ गई हैं। तो मेरा हैंकी से भी देखिए टास्क डन हो गया है, मिर्ची से भी मुझे आ गई, और ये ग्रीन ग्रास से भी मुझे आ गई। तो सभी से आ गई मुझे, इन तीनों से ही आ गई। तो ये मेरा टास्क हो गया कंप्लीट, रिक्वेस्ट होगी आपकी कंप्लीट, और मेरा चैलेंज भी कंप्लीट हो गया है। तो चलिए, ये मैंने वीडियो बिल्कुल अनकट बनाई है, इसमें कोई भी कट नहीं है। शुरू में कट है बस जब मैं मेरे इंट्रोडक्शन के टाइम, बाकी कोई कट नहीं है। तो पूरी देखिएगा वीडियो ऑफ कोर्स, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए, मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सेफ़ रहिए, घर पर रहिए, और ये बिल्कुल भी ट्राई मत करिए घर पर, क्योंकि बहुत ज़्यादा सर घूमता है करने के बाद। हिचकी चैलेंज भी मैंने किया था, तो मिर्ची खाने के बाद बहुत ज़्यादा मेरा सर घूम रहा था, इसीलिए बिल्कुल भी इसको ट्राई तो आपको करना ही नहीं है घर पे। एंटरटेनमेंट के लिए होता है, ये सिर्फ हल्की फुल्की सी वीडियोस होती हैं जो एंटरटेनमेंट के लिए होती हैं। इसका कोई भी ऐसा मतलब मकसद नहीं होता है कि किसी को प्रोवोक्ड करना वो चीज़ करने के लिए। तो दैट्स इट, ये था मेरा आज का चैलेंज। कमेंट करिएगा कैसा लगा। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छे से वीडियो ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।